हाँ जी, ये बताइए आपका क्या नाम है और कौन से शहर से हैं आप? मैं ताजनगर गांव से हूँ। मेरा नाम मनीषा है। मनीषा। अच्छा मनीषा, ये बताइए आप अस्पताल में भर्ती हुई, किस कारण से भर्ती हुई, क्या हो गया था आपको? मेरी खांसी हुई थी, जुकाम, और मेरी फेफड़ा में दर्द हुआ है। अच्छा। और बुखार भी चढ़ा था। थकान रहती पूरे दिन। अच्छा। सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। तो कितने दिन हो गए आपको हॉस्पिटल में? मेरे बाद 6 दिन है। 6 दिन। तो आप ये बताइए कि कितना फर्क लग रहा है आपको 6 दिन में हॉस्पिटल में? काफी फर्क है मेरे पास। काफी फर्क है। अच्छा, 6 दिन में आप हॉस्पिटल में एडमिट रहे, तो आप ये बताइए इस दौरान डॉक्टर भी है, नर्सिंग स्टाफ भी है, जो उनका व्यवहार था आपके प्रति वो कैसा था? बहुत अच्छा व्यवहार है। सब एक मतलब रात को भी आते हैं, दिन में भी आते हैं, और सब अच्छे से वो करते हैं। डॉक्टर भी अच्छे से करते हैं, देखभाल खूब अच्छे से देखभाल करते हैं। अच्छे से करते हैं। खाना पीना जो है? हाँ, खाना पीना भी अच्छे से करते अच्छा, एक चीज और बताइए, आप ताजनगर से बता रहे हैं, ताजनगर यानी फरुखनगर से आ हैं। गए, हाँ जी, है ना? ऐसे ही फर्क तो इतनी दूर आपको हॉस्पिटल के बारे में कैसे पता चला? हमारे वहाँ से एक लड़का आया था, तो बढ़िया ट्रीटमेंट हुआ था उसका। अच्छा। तो इसलिए हम कई बार आ चुके हैं इसमें। अच्छा। तो अपनी फैमिली की तरह दवाई देते हैं डॉक्टर, अच्छे से ख्याल रखते हैं। अच्छा, एक फैमिली जैसे मतलब फील होता है यहाँ पे कि हाँ, यहाँ पे एक परिवार जैसा है, परिवार जैसे भी है। किसी से इंस्पायर हो गया है। हाँ जी। अच्छा, ये बताइए जो इलाज में आपको सुविधाएं मिली थी, कमरे की साफ सफाई होगी या सारा जो मतलब नर्सिंग स्टाफ आता है रात में भी दिन में भी, क्या सारी चीजें आपको सही हाँ लगी जी, या मैम, कहीं सब कुछ ऐसा लगा कि अभी इसमें सुधार की आवश्यकता है, नहीं, कुछ कोई ठीक दिक्कत करना नहीं। चाहिए? किसी चीज में कोई दिक्कत नहीं। साफ सफाई प्रॉपर टाइम पे हो रही थी? बिल्कुल। ठीक। अच्छा, ये बताइए आपको कौन सी ऐसी बात थी जिसने सबसे ज्यादा आपको प्रभावित किया? सबसे ज्यादा तो सबका व्यवहार बहुत अच्छा है यहाँ पर। अच्छा। बोली चाली और वैसे भी मतलब देखना भालना सबका बहुत अच्छा व्यवहार है। यानी कि आपकी जो केयर हुई है वो बहुत अच्छी केयर हुई अच्छी है। हुई है। हाँ जी। अच्छी बात है। मैं आपसे पूछूं कि परिवार या आपके दोस्तों में आपको कहेंगे आपको वाइब्रेंट हॉस्पिटल जाना चाहिए? हाँ, तो मैं क्यों तो जाना यही चाहिए, राय आप क्यों दूंगी कि कहेंगे? वहाँ पर बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं और परिवार की तरह रखते हैं। अच्छा। मतलब ऐसा नहीं करते कि दूसरों की तरह रखते हैं, भाई ये तो पेशेंट है, पेशेंट की तरह कोई भी नहीं करता व्यवहार। अच्छा, हाँ जी। तो ये चीज आपको घर जैसी महसूस हुई? हाँ जी। अच्छा, यदि मैं रेटिंग की बात करूं कि आपको नंबर देने हैं हॉस्पिटल को हाँ जी। 10 में से, हाँ जी। तो कितने नंबर देंगे आप? 10 में से 10 ही है मेरे तो। 10 में से 10 ही? पूरे फुल बटे फुल है। ठीक। कोई शिकायत नहीं है किसी से। थैंक यू मनीषा, थैंक यू सो मच। आप Thank you. अच्छे से